बंदा अपने फ्रिज को कुछ ऐसा कर देने वाला है जिसको जानकर आप हैरान हो जाओगे, लेकिन यह क्या करने वाला है मुझे भी नहीं पता है। लेकिन गाइज माँ की कसम दी होती इस वीडियो में तो आप भर भर के लाइक करते, लेकिन उस पापा को जो कड़ी धूप में मेहनत करता है उसके लिए एक लाइक कर दो गाइज। यह गाइज कुछ क्या कह रहा है, लेकिन आपको पता हो तो आप जरूर कमेंट में बताएं। अब पता नहीं यार ये चीज़ क्या बनकर तैयार होगा। तो यह कैक्टस टाइप का कुछ स्टिकर लेकर और उस पर पेंट कर रहा है, और यह पेंट कर चुका है और उस पर कुछ छिड़काव टाइप का कर रहा है। अब वह जो स्टिकर साटा था उसके चीज़ को उतार रहा है, और उतारने के बाद आपको सामने रिजल्ट आएगा जिसको आप देखकर हैरान हो जाओगे। तो यह क्या कर डाला, ओ तेरी की